गुड आफ्टरनून क्लास सिक्स. टुडे आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू दिस ग्रामर सेक्शन इन इंग्लिश लिटरेचर. दिस ग्रामर सेक्शन इज़ ऑफ लेसन फाइव. ओके द लेसन यू कैन सी इट्स द कैलाश सत्यार्थी द टर्निंग पॉइंट. आई एम एक्सप्लेनिंग यू दिस ग्रामर सेक्शन. द एक्सरसाइज वी हैव ऑलरेडी डन. ओके बट लेट्स डिस्कस दिस पोर्शन. In this grammar portion, you will learn about phrase. As you have heard that phrase is a group of words that makes some sense, not complete sense. Because if it makes a complete sense, then it becomes a sentence. Okay. But it is a group of words that makes some sense and is a part of a sentence. Means, isko jab in group of words ko sentence ke saath jodte hain, then the sentence has a complete meaning. Okay. And it does not has a subject and a verb. See here the definition is given. You already know that a phrase is a group of words that make some sense and is a part of sentence. It does not have a subject or a verb. For example, a very fine girl. Now a very fine girl, does it contain a subject? No. ठीक है, इसमें सब्जेक्ट नहीं है. इट डजेंट हैव एनी वर्ब. इसमें कोई वर्ब भी नहीं है. ठीक है, सो इट डजेंट कंटेन अ सब्जेक्ट नॉट अ वर्ब. सो इट इज़ अ फ्रेज. इट इज़ अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स. इट हैज़ सम सेंस. अ वेरी फाइन गर्ल, बहुत अच्छी लड़की. बट इट डज नॉट मेक अ कम्प्लीट सेंस. ठीक, तो अ वेरी फाइन गर्ल इज़ अ फ्रेज. ऑफ नो इम्पॉर्टेंस, सेम हियर ऑल्सो. नो सब्जेक्ट, नो वर्ब. ठीक है, एंड इट हैज़ सम सेंस. ऑफ नो इम्पॉर्टेंस मीन्स ऑफ नो वैल्यू. ठीक है, बट इट डज नॉट मेक्स अ कम्प्लीट सेंस. सो इट इज़ अ फ्रेज ऑफ नो इम्पॉर्टेंस. ओवर द टॉप ऑफ द बिल्डिंग विद अ गोल्डन डोम. बट बिल्डिंग का टॉप गोल्डन डोम के साथ. बट इट डज नॉट मेक अ कम्प्लीट सेंटेंस. सो इट इज़ अ फ्रेज. अराउंड द ब्लॉक, ब्लॉक के आसपास. It does not make a complete sentence, so it is a phrase. Okay, so now in next topic we will learn about there are three types of phrases: noun phrase, adjective phrase and adverb phrase. How you will identify the noun, adjective and adverb phrases in the sentence. So for this we have to see the example here. Read these sentences and notice the underlined phrases. They saw a lovely tree with beautiful red flowers. Now here in this sentence the phrase is a lovely tree with beautiful red flowers. Now here in this sentence, in this phrase, we are talking about lovely tree. Okay, we are talking about tree. Mainly the noun phrase answers the question what. ठीक है, सेंटेंस में देखो क्या, जब सब्जेक्ट के साथ जो वर्ब आ रहा है उस वर्ब का अगर क्वेश्चन हमें करना है वर्ब के साथ what. They saw what. So what the answer is coming? A lovely tree. They saw a lovely tree. That means here it is describing the noun phrase. Okay, tree aapka noun hai. So we are talking about the tree noun here. So it is a this phrase is a noun phrase. Okay, a lovely tree with beautiful red flowers. Mane ek khubsurat ped lal phoolon ke saath. We are talking about the tree. Okay, they saw what? They saw a lovely tree. You can see here the phrase a lovely tree with beautiful red flowers is a noun phrase, as it has tree which is a noun and acts as an object to the verb saw. Ye saw ka object, it is working as the object of the verb saw. ठीक है, अ नाउन फ्रेज यूजली आंसर्स द क्वेश्चन वॉट. अभी मैंने बताया कि अगर हमें वर्ब से क्वेश्चन पुट ऑन कर रहे हैं, दे सॉ वॉट दे, या फिर कोई भी वर्ब है उसके साथ अगर हम वॉट क्वेश्चन लगा रहे हैं और जो हमें आंसर उसका मिल रहा है तो वो आपका दैट इज़ द नाउन फ्रेज. ठीक है, यहाँ आंसर हमें क्या मिल रहा है? अ ट्री. तो अ ट्री इज़ अ नाउन फ्रेज. द लेडी विद, अब नाउ नेक्स्ट, द लेडी विद लॉन्ग वेवी हेयर इज़ माई आंट. ठीक है, अब यहाँ पर देखो, यहाँ लेडी के बाद तो कोई वर्ब दिया नहीं है. ठीक, क्या दिया है यहाँ पर? यहाँ पर वर्ब आ रहा है इज़ माई एंट. तो अब यहाँ पर तो हम वर्ब से क्वेश्चन नहीं कर सकते हैं, लेकिन क्या किया है यहाँ पर? लेडी को डिस्क्राइब किया है. द लेडी विद लॉन्ग वेवी हेयर, मैंने एक औरत जिसके खूब लंबे घुंघराले बाल हैं, वेवी हेयर.
ठीक है, तो इट इज़ डिस्क्राइबिंग द वर्ड लेडी, तो जो डिस्क्राइब करता है वर्ड वो क्या हो जाता है, दैट इज़ एडजेक्टिव। ठीक है, जो आपके वर्ड्स डिस्क्राइबिंग वर्ड्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, एडजेक्टिव। तो लॉन्ग वेवी यहाँ पर आपका एडजेक्टिव है, दैट मीन्स दिस इज़ द एडजेक्टिव फ्रेज, दिस इज़ एन एडजेक्टिव फ्रेज, इट इज़ डिस्क्राइबिंग द नाउन लेडी। देखो दिया है ना, द फ्रेज विद लॉन्ग वेवी हेयर इज़ एन एडजेक्टिव फ्रेज एज इट डिस्क्राइब्स द नाउन लेडी। सिमिलरली द नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो, अब यहाँ पर दिया है द लिटिल चिल्ड्रेन सैट क्वाइटली ऑन देयर बेंचेस। अब यहाँ पर आप देखो क्या है, अब यहाँ वर्ब सैट आ रहा है, लेकिन यहाँ क्वेश्चन हम पुट कर रहे हैं वॉट, तो वॉट से हमें कोई आंसर तो मिल नहीं रहा है। ठीक है, सैट वॉट, ऐसा तो कुछ क्वेश्चन बन नहीं सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, सैट सैट वर्ब, वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है, सैट कैसे बैठा, बच्चे कैसे बैठे, क्वाइटली। ठीक है, तो क्वाइटली इज़ एन एडवर्ब, एक तो एलवाई वर्ड है तो ये आपका एडवर्ब हो गया, दूसरी चीज़ ये वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है, तो द वर्ड्स विच डिस्क्राइब्स अ वर्ब्स इन द सेंटेंस दे आर नोन एज एडवर्ब। तो ये क्या फ्रेज हो गया, एडवर्ब फ्रेज हो गया, बाय बिकॉज इट इज़ डिस्क्राइबिंग द वर्ब सैट। ओके, नाउ सी हियर, द फ्रेज क्वाइटली ऑन देयर बेंचेस इज एन एडवर्ब फ्रेज एज इट मॉडिफाइज द वर्ब सैट। So children, in this way we will identify the noun phrase if it is describe, it is answering the question what to the verb. ठीक है, तो आपका that is noun phrase. ठीक है, the word which are describing the noun in the sentence they are known as adjective phrase, and the phrase which are describing the verb in the sentence they are adverb phrase. So आप यहाँ देख सकते हो कैसे यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया, सलीम वोर अ शर्ट विद लार्ज वाइट पोलका डॉट्स। नाउ लेट्स नॉट सी द आंसर, आप देखो खाली यहाँ पर क्या किया है, सलीम वोर अ शर्ट, अब यहाँ शर्ट को डिस्क्राइब किया गया विद लार्ज वाइट पोलका डॉट्स, कि शर्ट पे लार्ज वाइट पोलका डॉट्स हैं, तो यहाँ नाउन को डिस्क्राइब किया गया है, यहाँ पर नाउन वर्ब को क्वेश्चन नहीं किया गया है, वर्ब का आंसर नहीं दिया गया है। अगर यहाँ देता अ शर्ट विद, अ शर्ट भी अंडरलाइन होता तब हम कहते हैं कि वर्ब वोर वॉट, तो हमारा आंसर निकलता अ शर्ट, तब ये नाउन फ्रेज हो जाता, लेकिन यहाँ शर्ट को डिस्क्राइब किया गया है विद लार्ज वाइट पोलका डॉट्स, तो ये क्या हो गया, ये फ्रेज हमारा हो गया एडजेक्टिव फ्रेज बिकॉज इट इज़ डिस्क्राइबिंग द नाउन शर्ट। नेक्स्ट, द हॉर्स रियर्ड इट्स फोर लेग, रियर्ड वॉट, इट्स फोर लेग, तो ये क्या हो गया, ये फोर लेग आपका नाउन है, तो ये हो गया नाउन फ्रेज। ओके, क्योंकि हमें रियर्ड, रियर्ड वर्ब है, वर्ब का आंसर मिल रहा है फोर लेग, तो नाउन फ्रेज। ठीक है, तो इन दिस वे यू कैन आइडेंटिफाई द नाउन फ्रेज, एडवर्ब फ्रेज एंड एडजेक्टिव फ्रेज। ओके, नाउ स्टडी दिस पोर्शन प्रॉपरली, थैंक यू चिल्ड्रन।